नमस्कार दोस्तों, मैं बोकारो से नगीना शर्मा बोकारो गार्डन में अपने सारे व्यूअर्स को तहे दिल से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, ये जो आपके सामने मैंने एक प्लांट ला के रखे हैं, ये प्लांट, इसका नाम बकास है। बकास दोस्तों, इसके इतने ढेर सारे नाम हैं कि मुझे उसमें से कुछ गलत भी इधर का उधर भी बोला जा सकता है, तो आप उसके लिए क्षमा करेंगे। दोस्तों, ये इतना प्रचलित पौधा है और हर जगह पाया जाता है। हमारे अपने देश में भी हर एक स्टेट में पाया जाता है और हर जगह इसके अलग अलग नाम होते हैं। फिर ये विदेश में भी, अपने देश के करीबी पड़ोसी देश, वहाँ भी ये पौधा पाया जाता है और इसकी महत्ता को लोग वहाँ भी समझते हैं। यह बहुत ही यूज़फुल प्लांट है। इसकी क्या क्या खासियत है, इसे हम लोग आज देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, इसका बोटेनिकल नाम मालावार नट है। इसका बोटेनिकल नाम मालावार नट है। बकास का इसको इंग्लिश में ढूंढोगे तो मैं स्पेलिंग बोल देती हूँ। उच्चारण में हो सकता है कि आपके बोलने में और मेरे बोलने में कुछ अंतर आ जाए और आपको इस प्लांट को नर्सरी से खोजने में दिक्कत हो जाए। तो इसकी स्पेलिंग ऐसी है: JUSTICIA, जस्टिसिया, ADHATODA, एडाटोडा। मलयालम में इसको दोस्तों एडालोडकम कहते हैं मलयालम में। संस्कृत में इसका नाम बसाका है। हिंदी में इसको ढेर सारे नाम मिले हुए हैं। इसका नाम अरुष है, बंसा है, अडोसा है। ढेर सारे नाम इसके हिंदी में। बंगाली में इसको अडूसा और बकास कहते हैं। ये जो बकास लिखा हुआ है, ये इसका बंगला नाम ही है। इसको बंगाली में बकास कहते हैं। बकास स्पेलिंग आप उसमें देख लें। पंजाबी में इसको भेकर कहते हैं। नेपाली में कालो बसाक कहते हैं। गुजराती में आड़ाडूसी, अडुरा अस्पी इसको बोलते हैं। दोस्तों, यह एक ट्रॉपिकल एरिया का प्लांट है। ट्रॉपिकल एरिया का प्लांट है। इसके ढेर सारे फायदे हैं। बहुत सारे मेडिसिन, आयुर्वेदिक, चाइनीज, बहुत सारे ऐसे मेडिसिन हैं जिसमें इस पौधे का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसके ट्रंक, इसकी जो लकड़ी होती है, वुड होती है, इससे जो चारकोल बनता है, उससे गन पाउडर बनता है। इसके वुड की लकड़ी की चारकोल से गन पाउडर बनता है। यह एवरग्रीन प्लांट है। इसके पत्ते को आप देखें, कितने खूबसूरत इसके पत्ते हैं। कितने खूबसूरत, कितने लंबे लंबे इसके पत्ते हैं। यह एवरग्रीन प्लांट है। कम मॉइस्चर में रहने वाला प्लांट है। इसके लिए दोस्तों, जो सॉइल चाहिए हमें, वह ड्राई सॉइल चाहिए। यानी वही बात हो गई कि हमें जो इसकी मिट्टी लेनी है, मैंने मिट्टी पहले से तैयार रखी है गमले में, उसी में मैं इसको लगाऊंगी। तो हमें जो मिट्टी लेनी है, उसमें 50% सैंड यानी रेत यानी बालू, और 50% में अपने खेत का सॉइल और गोबर की खाद लेनी है। दोस्तों,
इसमें फूल भी बहुत खूबसूरत आते हैं। यह तो अभी नन्हा सा पौधा है, इसमें फूल आए नहीं है, लेकिन इसमें वाइट कलर के फूल भी बहुत अच्छे आते हैं और इसमें फल भी लगते हैं। इसके फल में 4 बीज होते हैं। दोस्तों, इसके दवा में इसका क्या क्या चीज़ का उपयोग होता है, तो इसके पत्ते का उपयोग होता है, इसका जूस बनता है, दवा में इसका उपयोग होता है, उबाल के इसका उपयोग होता है, कहीं कहीं तो इसको सब्जी में भी डाल के लोग खाते हैं। फिर इसके स्टेम का भी उपयोग होता है, फिर इसकी रूट जो होती है रूट का भी उपयोग होता है। इसमें जो निकलने वाले फ्लावर्स आएंगे वो फ्लावर्स का भी उपयोग होता है। इसमें जो बीज निकलेंगे उसका भी दवा में उपयोग होता है। अब ये बीमारी किस किस बीमारी में इसके क्या क्या चीज़ का उपयोग होता है, उसकी गहराई मुझे अभी पता नहीं चली है। अगर पता चलेगी तो मैं फिर अगले वीडियो में शेयर करूँगी। अभी मैं केवल आपको जो मुझे जानकारी है वो बता दूं कि इससे सांस की बीमारी, अस्थमा, दम फूलना जिसको हम कहते हैं, उसमें ये पौधा काफ़ी फायदेमंद है। दोस्तों, ट्यूबरक्लोसिस, लंग्स प्रॉब्लम, कफ एंड कोल्ड अगर किसी को हो तो भी इसके पत्ते को उबाल के या इसका जूस निकाल के उपयोग करते हैं। दोस्तों, कभी कभी गले में, थ्रोट में इरिटेशन होता है, गले में सूजन हो जाती है, तो उसमें भी ये गला को साफ करता है। गला अगर फंस जाता है तो उसको भी साफ करता है। दोस्तों, ये ब्लीडिंग, वो ब्लीडिंग चाहे इंटरनल हो या बाहरी हो या भीतरी हो, ये ब्लीडिंग को रोकता है। बाहरी, जैसे मान लीजिए किसी के गम से, मसूड़े से खून आ रहा हो तो उसको भी रोकता है ये। और आंतरिक में सुनते हैं, मैंने सुना है कि ये पेप्टिक अल्सर जो है उसमें जो ब्लीडिंग होता है उसको भी ये रोकता है। दोस्तों, लिप्रेसी में भी ये इसके पत्ते और फूल काम में आते हैं। किसी को हार्ट ट्रबल हो, हार्ट कमज़ोर हो, दिल की बीमारी हो तो उसमें भी ये पौधा काम देता है। इसके अलावे बुखार, उल्टी, यादाश्त का कमज़ोर होना, जॉन्डिस, ये सब में ये फायदेमंद है। दोस्तों, अगर किसी को डायरिया, डिसेंट्री हो तो इसके पत्ते का पाउडर बनाकर या जूस बनाकर लेने से वो ठीक हो जाता है। और ये लगता कैसे है, मैं तो इसे नर्सरी से लेके आई हूँ, क्योंकि मेरे अगल बगल में या मेरी जानकार में किसी कहीं पर ये पौधे नहीं थे। लेकिन अगर आपको अगर बगल में पौधे कहीं मिल जाएं तो कुछ नहीं है, इसके एक डाल को आप काट लो, डाल को लगा दो, ये कटिंग से लग जाने वाला पौधा है। तो इसमें अब आपको करना क्या है, पौधे आप कहीं से भी, इसके नाम मैंने बता दिए हैं, आप अपने जगह में इस पौधे को ढूंढें और इस पौधे को लगा लें। मैं भी इस पौधे को आपको लगाकर शेयर करती हूँ। एक चीज़ का ध्यान रखें कि इस तरह की दवा, यानी ये हमारे यहाँ बहुत पुराने ज़माने से इसका उपयोग होते आया है। फिर भी आप एक बार डॉक्टर से सलाह ले लिया करें तो ज़्यादा अच्छी बात होगी। तो दोस्तों, मैं इसको गमले से निकाल कर और फिर मैं इसको आपके साथ शेयर करती हूँ, इसको लगाकर आपको दिखाती हूँ। दोस्तों, इसको मैंने निकाल लिया है, ये अब देखिए, अब इसकी जड़ें देखिए,
इसकी जड़ों को देखिए, कितने खूबसूरत इसकी जड़ें निकली हुई है। ये बहुत ही आसान है, इसको आप डंठल से लगा सकते हैं जहाँ अगर मिल जाए तो इसको मैंने जो मिट्टी रखी है पहले से बनाकर, उसी में मैं इसको लगा दूंगी। लगाने के लिए इसको बीच में लगाते हैं, चारों तरफ से इसमें मिट्टी भर देते हैं। मेरे कुछ दोस्त अक्सर मुझे सलाह दे रहे हैं, मेरे व्यूअर्स, कि आप ग्लोव्स का इस्तेमाल किया करें। थोड़ी सी अपनी आदत होती है दोस्तों, ग्लोव्स में मुझे लगता है जैसे मेरा हाथ बंध गया है, मैं बंधे हुए हाथ से काम कर रही हूँ। फिर भी मैं उनके सलाह को मानने की कोशिश करूँगी और मैं एक ग्लोव्स लेकर आऊँगी, मार्केट जाऊँगी तो, और ज़रूर पहनूँगी। लेकिन तब तक मुझे ऐसे ही काम करने दीजिए, नहीं तो मैं वीडियो बनाना अभी रोकना नहीं चाह रही हूँ। लेकिन ये जानकर बहुत खुशी हुई कि लोगों को अक्सर यही तो चाहिए, हम सभी एक दूसरे की खैर खुशी चाहें, दूसरे को का भला चाहें, यही तो हमारा धर्म है। हर धर्म में दोस्तों, हर एक धर्म में आप देखोगे कि मानवता ही सर्वश्रेष्ठ बताया गया है। कोई भी धर्म हो, वह कभी भी किसी का बुरा करना कभी नहीं बताता है। धर्म चाहे आप जो भी माने, लेकिन सबसे बड़ा धर्म तो हमारा मनुष्यता है, मनुष्य होना और मनुष्यों का सहायता करना, लोगों की सहायता करना, यही तो हमारा सबसे बड़ा धर्म है। तो दोस्तों, मैं तहे दिल से उनको धन्यवाद देती हूँ जिन्होंने मेरा ख्याल रखा और मुझे सजेशन दिया। दोस्तों, इस तरह से मैं इस पौधे को इसमें लगा दे रही हूँ। लगाने के बाद इसमें पानी दे दूँगी तो ये पौधे लग जाएंगे। थोड़े मिट्टी और लगेंगे, बार बार मिट्टी देने में इसी से मैं डाल देती हूँ। निकालने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है एक हाथ से, तो मैं सोचती हूँ ऐसे ही डाल दूँ। गमले में जब मिट्टी भरे तो थोड़ी सी कम रखें, क्योंकि अगर भर के आप पूरे गमले को भर दोगे तो आपको क्या होगा कि पानी जब डालोगे तो आपके मिट्टी बाहर आ जाएंगे। एक तो उससे गंदगी फैलेगी, दूसरे आपके मिट्टी और खाद जो फर्टिलाइज़र हैं वो बर्बाद जाएंगे। तो ऐसे डालने के बाद बगल बगल में आपने देखी है कि इसकी रूट कितनी अच्छी है, तो इसकी रूट ना टूटे इसलिए इसको बगल बगल से ऐसे हाथ से दबा देना है, ऐसे करके दबा देना है। और इसके बाद इसमें पानी डाल देना है। पानी दोस्तों, मैं बार बार ये कहती हूँ कि जब भी पहली बार पौधे को लगाएं तो अच्छी तरह से पानी दे दें। जब तक पानी आपका ड्रेनेज होल से बाहर ना आ जाए तब तक आप इसमें पानी, पहली बार पानी को काफ़ी अच्छी तरह से इसमें दे दें। तो इस तरह से मैंने इसमें पानी डाल दिया। दोस्तों, अब ये बकास का पौधा लग गया है। इसमें एक डाल यहाँ भी देखिए, एक छोटे से डाल निकले हुए हैं। इसको मैं चाहूँ तो काट कर एक पौधा बना ले सकती हूँ, लेकिन मैं ऐसा भी नहीं करूँगी। दोस्तों, यहाँ भी निकल रहे हैं एक, और एक इधर भी नन्हा सा। ये डाल जब बड़े हो जाएंगे तब मैं इससे काट कर दूसरा पौधा बना लूँगी। तो इस तरह से दोस्तों, मैंने इस प्लांट के बारे में जो जानकारी मेरे पास थी, मैंने उसे आपसे शेयर करने की कोशिश की है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? आपके जानकारी में आप अगर इसको जानते थे तो क्या कुछ फ़ायदे पहुँचे? ज़रूर आप कमेंट में जाकर शेयर किया करें। मेरे भी समझ में लगे कि आखिर मेरे वीडियो से किसी को कहीं कोई फ़ायदा हो रहा है या नहीं। दोस्तों, इस तरह से नगीना शर्मा आपसे आज विदा ले रही है। फिर अगले वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों। अब बच्चों को बहुत बहुत प्यार।